हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस आज मैं खेल रहा हूँ PKXD। और गाइस आपको तो पता ही होगा ये नया विंडस्टॉर्म बैटरी म्यूटेशन है। ये देखो यहाँ पर एक पोर्टल आया है जहाँ पे आपको, अरे पागल भाई, ये देखो आपको ऐसा पार्कोर करना रहता है। ये देखो, और इसमें मैंने भी किया था पर मेरे को वो मिला ही नहीं क्योंकि मैंने बीच रास्ते में लीव कर दिया। ये देखो 1 2 3, ये देखो ये आपको पूरा मिलता है। मैं एक ही बैटरी कलेक्ट कर रहा हूँ अभी तक आपको दिखाने के लिए। ये देखो 5 मैंने तो एक ही की थी। ये इधर आ गया मैं। यस, मेरे को लगा ये ऊपर जा रहा था लेकिन नहीं। ओह, हमें सेकंड वाला मिल भी गया इधर नीचे है। अरे गाइस, ऐसे बीच रास्ते में को छोड़ के चला जाता है क्या यार। मैं इतना अच्छा पार्कोर कर रहा था उधर। चलो गाइस, तो इसको इग्नोर करते हैं। और ये देखो यहाँ पे नया गेम है XD हेड, चलो खेलते हैं। सॉरी गाइस, मेरे को थोड़ा खांसी है। ये एड्रियन कौन सा है? ये देखो हम ऐसे प्रॉप्स बनते हैं। और अगर आपको नहीं पता होगा तो मेरी एक स्पेशल हाइडिंग स्पॉट है, वहाँ पे कौन आता ही नहीं है। और ये क्या हुआ यार, इतना कम टाइम। अरे हैक, वाह, इतने गंदे टाइम पे हैक नहीं होना था यार। अबे मैं अटक ही गया मतलब। अरे अभी क्या करूं मैं? लीव करना पड़ेगा। यार एक तो वो यू विन है, ये क्या है? चलो फिर से एक बार खेलते हैं। और गाइस ये तो बहुत ही अच्छी गेम है, मतलब मैं इतना खेलता ही नहीं हूँ ये गेम, मैं तो पेट ट्रेडिंग करते रहता हूँ। क्या आपको पेट ट्रेडिंग वीडियो चाहिए? अरे यार ये क्यों आ गया। अगर आपको पेट ट्रेडिंग वीडियो चाहिए तो कमेंट करो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो गाइस। कब होएगा? आपको ये जाली जैसा दिख रहा है, ये उधर आप प्रॉप्स को पकड़ सकते हो और ये सेंसर है। ओ, एक मिल गया। नहीं, ये क्या बात है? ओहो, अच्छी प्लेस थी। हाँ? अबे ये क्या है? कौन है फिर? मेरे को लगता है इधर कोई तो होगा। हाँ, इन दोनों में से एक कोई तो है। मैं झूठ क्यों बोलता हूँ मैं? नहीं, आर्केड हब में कोई है ही नहीं। इसमें तो बैठ सकते हैं, इसलिए ये नहीं है। ये है? नहीं है। एक सेकेंड, ये हो सकता है। और ये टिक टिक आवाज भी करता है, तो आपको इजीली फाइंड कर दोगे आप। अब कुछ पता ही नहीं चल रहा। ओए, चीटर है यार, इसको पकड़ो। चीटिंग कर रहा है, चीटिंग। और नहीं, यस हट। मेरे सामने चीटिंग कर रहा है। आउट, बाहर जाओ।
चढ़ सकते थे लगता है हमने बिल्ड आउट। सब तो पकड़े गए, अब कौन बचा है यार? ये देखो, इधर से इधर से इधर से इधर से। अब ऊपर हो गया यार, वो ऊपर मेरे को चढ़ने नहीं आता फिर से। तो पहले चढ़ता था पर अभी नहीं चढ़ने आता। ये देखो ऊपर जा ही नहीं सकते अब। वे किधर है? इधर होगा लगता है। और ये आउट। वो मैं अकेला था और इन सबको मैंने पकड़ा है। ये सब मेरे को तो कुछ पता ही नहीं चला मैं कौन सा खेल रहा हूँ। और ये क्या हुआ? टाइम लगा दिया। अबे यार ये क्या हो रहा है बार बार? हाँ हो गया फाइनली। बहुत टाइम पास किया मेरा। अभी हम जाते हैं। ओह न्यू प्राइस अवेलेबल। किसको पता नहीं होगा तो यहाँ से आपको फ्री पेट्स भी मिल सकता है। जेम्स, कॉइन्स, आउटफिट्स, आर्मर। स्पेशली प्रीमियम पास में मिलते हैं, वो मैंने लिया ही नहीं है। और जायंट रोबोट में तो हमने बहुत बार ही देखा है। और ये देखो गाइस, यहाँ पे आपको पता नहीं होगा तो ऐसे बैटरीज है। वो मेरे पास 6 हो भी गए। 6 हो गए मेरे पास। तो ये 4 और ये 16 सबसे ज़्यादा। और चलो गाइस हम अभी ये वाला प्लेयर। और ये देखो गाइस, ये फुटबॉल्स, ये फ्लैग्स और ये प्लेयर मैंने 2 ही किए। ब्राज़ील, आज टर्की वाला मिलेगा लगता है। चलो गाइस हम पेट ट्रेडिंग आइलैंड में जाते हैं। और ये लोडिंग स्क्रीन, टोर्नेडो इवेंट हो रहा है। और अरे यार, अरे ये क्या हो गया मेरे वीकेंडी के साथ? मेरे साथ क्या हो रहा है? चलो गाइस, अरे यार ये क्या हो रहा है बार बार? चलो जाने दो, हम फिर से जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सॉरी। और गाइस अगर आपको पता है ज़ीरो ग्रेविटी इवेंट कब आ रहा है या कैंसिल हुआ है, क्या आ रहा है इस अपडेट के बाद, प्लीज़ कमेंट में बताओ। ओके। और गाइस बहुत सारा है इस अपडेट में, तो हम बाकी का सब दूसरे वीडियो में देख लेंगे। तो गाइस तब तक के लिए बाय।